Hello students, so today we are going to solve the questions of the chapter amines. So let us begin with the first question. First question says that which of the following amines can be prepared by Gabriel thalamide reaction. तो चार options हमें दिए गए हैं, इनमें से हमें ये पहचानना है कि इनमें से कौन सा amine Gabriel thalamide reaction से prepare किया जा सकता है. Now first of all talking about these options, हमारा पहला ऑप्शन है एन ब्यूटाइल अमाइन, दैट इज CH3CH2CH2NH2. दिस इज अ प्राइमरी अमीन. देन ऑप्शन बी दैट इज द ट्राई इथाइल अमाइन, दैट इज व्हेन देयर आर थ्री इथाइल ग्रुप्स अटैच्ड टू द अमीन. ऑब्वियसली वी नो दैट दिस इज अ टर्शरी अमाइन. देन ऑप्शन सी इज टर्शरी ब्यूटाइल अमाइन means that there is a tertiary butyl group attached to the amine functional part. So this will be tertiary butyl amine. This is also primary. And last option, that is neopentyl amine, where a neopentyl group is connected to the amine functional part. Then we also know that what do you mean by a neo group? Neo group ka matlab ye hota hai, ya neo ye प्रीफिक्स हम तब यूज करते हैं जब हमारे अल्काइल पार्ट में सेकेंड लास्ट कार्बन पे दो मिथाइल ग्रुप्स अटैच्ड हो, तब हम नियो इस प्रीफिक्स का इस्तेमाल करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस इस रिएक्शन की अगर बात करें, सो दिस रिएक्शन इज गिवन ओनली, और वी कैन से दैट दिस बाय यूजिंग दिस रिएक्शन वी कैन प्रिपेयर only primary amines. Okay, we cannot prepare secondary or tertiary amines. So option B cannot be our answer, right? Now let us have look at the Gabriel thalamide synthesis. Now as the name itself suggests, the reaction begins with thalamide. When thalamide is treated with alcoholic KOH, when it is treated with alcoholic KOH, it forms the potassium salt of the thalamide. It forms the potassium salt of the thalamide, that is N-K+. Then this potassium salt of thalamide is heated with alkyl halide. Is heated with alkyl halide, then it forms N-alkyl thalamide. That is, the alkyl group is attached to the nitrogen. That is the N-alkyl thalamide. And in the last step, alkaline hydrolysis is done, which gives us the corresponding primary amine. So in this reaction, if we see that the reaction, the last step of the reaction where the N-alkyl thalamide is treated with aqueous NaOH, right? So we get our primary amine. But iske upar ki ye jo step hai, that is when the potassium salt of thalamide is treated with alkyl halide, this is a nucleophilic substitution reaction. तो इसीलिए अगर ये nucleophilic substitution reaction है, right? तो ऐसे reaction के लिए हमारा alkyl halide कैसा होना चाहिए? Less hindered होना चाहिए. It should not be sterically hindered. It means that your alkyl group should not be bulky. So if we look at the other options, the N-butyl amine is the least hindered. Among the other three options, that is N-butyl amine, tertiary butyl amine or neopentyl amine. In tino ko agar hum compare karenge, to jo N-butyl amine hai, wo least hindered hai. And that's why this can be formed by Gabriel thalamide reaction. So for this question, our answer will be option A, that is the N-butyl amine. Moving on to the next question. In the following compounds, the decreasing order
of the basic strength will be. Now, if you look at the options, options में तीन compounds है, एक है ammonia, एक है ethylamine और एक है diethylamine. Now, basicity of an amine in aqueous solution, it depends upon the stability of the ammonium cation that will be formed by accepting a proton. Right? हम जानते हैं कि अगर हम कोई भी amine लेते हैं, let us say RNH2, right? In aqueous medium, what happens is that these amine can accept a proton and it can form an ammonium cation. It can form an ammonium cation. अब मैंने यहाँ पे primary amine का example लिया है. Same case will happen with the secondary, with the tertiary and even in the case of ammonia. Now, the stability of these ammonium cation, ये जो ammonium cation बना है, इसकी stability जो है, वो कुछ factors पे depend करती है. The stability depends on some factor. Factors like plus I effect, then solvation, and one more, that is the steric effect. इन factors पे depend करता है कि तुम्हारा जो भी amine है वो कितना basic होगा. Now, first of all, if we talk about the plus I effect, that is the size of the alkyl group. So, on increasing the size of the alkyl group, the plus I effect increases. And this will help to disperse the positive charge of ammonium cation more easily. Right? हमारा alkyl group size में जितना बड़ा होगा, उतना ही plus I effect increase होगा. और पॉजिटिव चार्ज जो है उसको हम डिस्पर्स कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं ओवर द अल्काइल पार्ट. सो दैट्स व्हाई अकॉर्डिंग टू द प्लस आई इफेक्ट द ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी विल बी सेकेंडरी अमाइन, प्राइमरी अमाइन एंड अमोनिया. नाउ एज वी हैड ऑलरेडी सेड दिस कि जो हमारे ऑप्शंस है उनमें अगर आप देखोगे तो एक प्राइमरी अमाइन है, एक अमोनिया है और एक सेकेंडरी अमाइन है. तो फिलहाल इन तीनों की अगर हम बात करते हैं तो ऑब्वियसली अकॉर्डिंग टू द प्लस आई इफेक्ट सेकेंडरी अमाइन विल बी मोर बेसिक देन प्राइमरी एंड देन अमोनिया. नाउ टॉकिंग अबाउट दिस सॉल्वेशन, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट डू यू मीन बाय सॉल्वेशन, दैट इज दीज अमोनिया मॉलिक्यूल्स, these amines can form hydrogen bonds with the water molecules and this is only called as solvation. So, these ammonium cations are also stabilized by solvation. Now, talking about solvation. So, solvation zyada kab hoga? Solvation zyada tab hoga jab jitne zyada hydrogen us nitrogen pe present hoge. That is, more the number of hydrogen atoms on the nitrogen, greater will be the hydrogen bonding and hence more will be the stability of that ammonium cation. Right? More will be the stability of that ammonium cation. Okay. But remember, in case of C2H5 group, that is the ethyl group, in case of ethyl group, Plus I effect predominates. Plus I effect predominates over the hydrogen bonding. And hence, in this case, the order of basicity comes as secondary, primary and ammonia. So, our correct option will be option number C. Right? Okay. Let us move on
टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कपलिंग ऑफ बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड विथ वन नैफ्थॉल इन अल्कलाइन मीडियम विल गिव. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो द स्ट्रक्चर्स ऑफ द रिएक्टेंट्स दैट आर मेंशन्ड इन द क्वेश्चन. क्वेश्चन में क्या मेंशन्ड है, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड. ओके, सो बेंजीन डायजोनियम दैट इज N2 प्लस एंड Cl माइनस. कपलिंग ऑफ दीज बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड विथ वन नैफ्थॉल, सो वी शुड ऑल्सो नो द स्ट्रक्चर ऑफ वन नैफ्थॉल. दिस इज वन नैफ्थॉल. सो एक्चुअली कपलिंग ऑफ बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड विथ वन नैफ्थॉल विल फॉर्म विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोडक्ट्स, इनमें से कौन सा प्रोडक्ट्स बनेगा. राइट, नाउ ये जो कपलिंग रिएक्शन है, कपलिंग रिएक्शन में होगा क्या कि जो हमने वन नैफ्थॉल लिया है, वन नैफ्थॉल, देन विथ रिस्पेक्ट टू द ओएच पोजिशन एट पैरा पोजिशन द कपलिंग विल टेक प्लेस एंड दिस विल बी द प्रोडक्ट दैट विल बी फॉर्म्ड एंड दैट्स व्हाई अवर आंसर विल बी, हमारा आंसर कौन सा होगा इसमें से, हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी. राइट, सो बेसिकली द बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट इज अटैच्ड एट द पैरा पोजिशन ऑफ द नाफ्थॉल रिंग विथ रिस्पेक्ट टू द ओएच ग्रुप. ओके, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन. द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज दैट द मेजर प्रोडक्ट obtained in the following reaction is, we can see a reaction, एक reaction हमें दिख रही है, arrow पे कुछ reagents लिखे हैं. Now first of all, let us have a look at the reagents. पहला step में जो reagent use किया है, वो है CHCl3 और KOH. Now this is CHCl3 is chloroform. Now if you must be remembering that this reaction, the first step is a name reaction, which is called as the carbyl amine test or carbyl amine reaction. We very well know that what happens in the carbyl amine reaction. So, in the first step, that is, in the carbyl amine reaction, the NH2 group is converted to isocyanate, Right, then we have also studied this, that this reaction is actually used to detect the presence of the primary amine in the compound. So what will happen is that the rest other functional group will remain as it is, NH2 will become NC, that is the isocyanate. So this is the first step. Now we can see on the arrow that second step includes treating the compound with H2PDC. We very well know that this is a reduction reaction, right? Reduction reaction है ये. तो reduction reaction में अब होगा क्या कि ये जो H2PDC है, H2PDC reduces double bond, triple bond, ये हमने पढ़ा है class 11th में भी. उसके साथ साथ ये H2PDC, ये जो हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है, ये अदर ग्रुप्स को भी रिड्यूस कर सकता है, ग्रुप्स लाइक नाइट्रो, साइनाइड, आइसोसाइनाइड एंड इवन द कार्बोनिल ग्रुप्स, दीज कैन आल्सो बी रिड्यूस्ड बाय यूजिंग दिस H2PDC. सो इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो मेरे इस कंपाउंड में जितने भी फंक्शनल ग्रुप है वो अब रिड्यूस होंगे. राइट, सो NC will become what? NHCH3, right? CN will become CH2, NH2, and this carbonyl group will become the OH. Carbonyl group में जो C double bond O है, वो बन जाएगा CHOH. So this will be your answer. Now you can compare the options and
you can see that the correct option is option D, right? Okay. Next question. The major products A and B for the following reactions are respectively. Now we can see a reaction which actually has two products, that is A and B. So, hume A or B dono identify karne. Now, first of all, talking about the first reaction, that is when the reactant is treated with KCN. So, treating with KCN, this is a simple nucleophilic substitution reaction, that is cyanide group will be substituted in place of iodine. Nucleophilic substitution reaction है, तो पहला जो A product है, वो काफी simple है, वो कुछ इस तरीके का होगा, right? Okay, then after that, this compound A is treated with H2PD. So we have discussed this thing in the earlier question also. तो यहाँ पे क्या होगा? जो दोनों functional groups है, वो दोनों reduce हो जाएंगे, right? This will become CH2NH2, right? So comparing the options, we can see that our correct option will be option number 3, right? Okay, moving on to the further next question, that is question number 7. Question number 6, sorry, that is question says Hinzberg reagent is. So what is Hinzberg reagent? Hinzberg's reagent is also known as benzene sulfonyl chloride. Benzene sulfonyl chloride. Then it has the formula, that is the benzene ring attached to an SO2 group and sulfur further attached to a chlorine. So the correct option is option C. We have studied that Hinzberg reagent is used to distinguish between primary, secondary and tertiary amines. So the next question is, the major product of the following reaction is. So reactant mein hume do functional groups dikh rahe hain, ek hai OH, ek hai NH2 aur ise hum treat kar rahe hain ethyl format ke saath. So first of all, what do you mean by ethyl format? This is a ester, right? Ye ester kuch aisa hoga. That is the ethyl format. Now, what will happen? What will be the product that will be formed? So, is reaction ka jo mechanism hai, ab hume mechanism dekhna padega. This is our starting compound, right? Now, what will happen is that the lone pair which is present on the nitrogen will attack on the carbonyl carbon of the ethyl formate. This is a simple nucleophilic substitution reaction. Now, when this nitrogen attacks on this carbonyl carbon, then OET group will leave as a leaving group. It is a good leaving group, right? So, what will be the compound that will be formed? That is CH3, CH, OH, CH2, CH2, N, which is already having two protons, has formed a bond with C double bond OH. And now the nitrogen will have a positive charge. Then, what will happen? That this OET minus acts actually like a stronger base. It will abstract one proton, one H plus from the nitrogen, and the final compound will be as shown. So this is the mechanism of the reaction, and as we can see, our option will be, correct option will be option A, right? Okay, then moving on to the next question. Next question is that ethyl amine, that is C2H5NH2,
can be obtained from N-ethyl thalamide. So first of all, what do you mean by N-ethyl thalamide? That is the R group, which is present on the nitrogen of the thalamide, is an ethyl group. So this is the structure of the N-methyl thalamide. So क्वेश्चन ये कहता है कि एन मिथाइल थैलीमाइड को किस रिएजेंट से अगर हम ट्रीट करेंगे तो हमें इथाइलामाइन मिलेगा. सो इन द गैब्रिमाइल थैलीमाइड रिएक्शन वी हैव सीन दैट द लास्ट स्टेप इज नथिंग बट द अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस. दैट इज यू ट्रीट द एन अल्काइल थैलीमाइड विद अ कॉन्सेंट्रेटेड अल्कली. नाउ रिमेंबर that in Gabrimal thalamide reaction, that is in the last step, instead of the concentrated alkali, you can also use hydrazine, that is NH2. So pehle to product jo hame milega, that is C2H5NH2, that is ethylamine, right? And the byproduct that will be formed will be this. So we can also use hydrazine. So the option will be, correct answer will be option B. Then moving on to the next question. Next question says that which of the following is not a correct method of preparation of benzyl amide from cyanobenzene. Cyanobenzene se हमें क्या बनाना है, बेंजाइल अमाइन बनाना है. तो इनमें से कौन सा करेक्ट मेथड नहीं है. ओके चलिए देखते हैं. अब ऐसे क्वेश्चन में हमें सारे ऑप्शंस के लिए सॉल्व करके देखना पड़ता है, राइट. सो बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज द कन्वर्जन, साइनोबेंजीन. ओके साइनोबेंजीन टू बेंजाइल अमाइन, दैट इज CH2NH2. Okay, so first of all, talking about the first reagent, that is H2Ni, we have already studied this in the theoretical part also, that H2Ni is a reducing agent, it can reduce the cyanide group. So option A is actually a correct option, that is, it is a correct reagent to convert cyanobenzene to benzylamine. Then the next reagent, that is HCl H2O, and second step, we treat the compound with NaBH4, that is the reducing agent. Okay, so let us write a separate reaction for this. Chali. To dekhiye, agar humne liya hai cyanobenzene. So first of all, cyanobenzene is treated with HCl H2. It means that acidic hydrolysis. HCl H2O का मीनिंग क्या हुआ, एसिडिक हाइड्रोलाइसिस. तो हम जानते हैं कि साइनाइड ग्रुप का जब भी एसिडिक हाइड्रोलाइसिस होगा तो साइनाइड ग्रुप कन्वर्ट हो जाता है COOH ग्रुप में, दैट इज एसिड फंक्शनल ग्रुप में. सो द प्रोडक्ट दैट विल बी फॉर्म विल बी बेंजोइक एसिड. एंड नाउ व्हेन बेंजोइक एसिड इज ट्रीटेड विद NaBH4, अगेन NaBH4 इज अ रिड्यूसिंग एजेंट. रिड्यूसिंग एजेंट NaBH4, ये जो रिड्यूसिंग एजेंट है, ये क्या करेगा, COOH ग्रुप को CH2OH ग्रुप में रिड्यूस करेगा. तो मतलब यहाँ पे प्रोडक्ट क्या बना, बेंजाइल अल्कोहल बना. बट हमें बनाना क्या है, हमें बनाना है बेंजाइल अमाइन. सो दिस सेकेंड ऑप्शन इज एक्चुअली नॉट अ करेक्ट मेथड, राइट. ओके बट स्टिल वी विल सॉल्व फॉर द ऑप्शन सी एंड डी. लेट अस सी व्हाट विल हैपन इन देयर केस. So option C है treating cyanobenzene with LiAlH4 followed by hydrolysis. Then we all know that again this LiAlH4 is a reducing agent, right? So this will also form what, benzyl amine, right? And the last option, that is when cyanobenzene is treated with SnCl2 and HCl followed by NaBH4. So SnCl2 and HCl will also reduce the cyanide group
first of all into the imine group, and further on reduction will convert that group into the benzyl amine compound, right? So in all these options, as we can see that by the option B, that is HClH2O and NaVH4, you will not get benzyl amine, but you will get benzyl alcohol. So our answer for this question will be option B, right? Okay. So our next question is, the increasing order of PKB of the following compounds is. तो मतलब यहाँ पे हमें PKB की order जो है वो बतानी है. So first of all, PKB is inversely proportional to KB. That is inversely proportional to the strength of the base. मतलब base जितना ज़्यादा strong होगा, PKB उतना ही ज़्यादा कम होगा. Now if we look at the options that we have, that is all the four options. Now in these options we can see that there is a aromatic ring attached to the nitrogen, and in the four options all these rings have different kind of groups attached to them. Now in these groups, two of them are electron donating groups and two of them are electron withdrawing groups. Obviously नाइट्रोजन के रिस्पेक्ट में या नाइट्रोजन को जो ग्रुप्स पैरा पोजिशन पे प्रेजेंट है, सारे ग्रुप्स पैरा पोजिशन पे है, तो पैरा पोजिशन पे ये जो ग्रुप्स प्रेजेंट है ये अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होंगे, तो हम जानते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स क्या करते हैं, ऑर्थो और पैरा पोजिशन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाते हैं. पैरा पोजिशन पे अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी तो नाइट्रोजन ईजिली अपनी लोन पेयर डोनेट कर सकता है. So I can say that electron donating groups will increase the basicity of the nitrogen in these compounds. So in charo groups mein agar hum dekhen, to methoxy group, that is OCH3 group aur methyl group, ye kya hai hamare electron donating groups hai. Matlab ye hamare in amines ki ya in compounds ki jo basicity hai wo badhane wale hai. Okay. So और इन दोनों में भी जो हमारा मिथॉक्सी ग्रुप है वो प्लस आर इफेक्ट भी शो करता है, राइट? देन ऑब्वियसली इन दोनों में ये स्ट्रॉन्गर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट शो करेगा. मतलब इन मिथॉक्सी और मिथाइल ग्रुप में स्ट्रॉन्गर ग्रुप कौन हुआ? मिथॉक्सी ग्रुप. इसका मतलब ऑप्शन बी जो हमारा कंपाउंड है, इट इज हाईली बेसिक अमॉन्ग ऑल दी फोर. सबसे ज्यादा बेसिक अगर इन चारों में कोई है तो वो है हमारा ऑप्शन बी, राइट? सो आई कैन से दैट ऑप्शन, अगर हम कह रहे हैं कि ऑप्शन बी में जो कंपाउंड है वो अगर सबसे ज्यादा बेसिक है, मतलब उसका पीकेबी क्या होगा? सबसे कम होगा, राइट? सो सबसे लीस्ट और हमारे इस ऑर्डर में कौन होना चाहिए? ऑप्शन बी होना चाहिए. फिर उसके बाद होना चाहिए ऑप्शन डी, क्योंकि मिथॉक्सी के बाद मिथाइल होगा जिसकी स्ट्रेंथ ज्यादा है. स्ट्रेंथ ज्यादा है मतलब पीके भी कम है. नाउ द अदर टू ग्रुप्स, दैट इज द फ्लोरीन ग्रुप एंड द नाइट्रो ग्रुप, दीज आर व्हाट? इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप. दैट इज दीज ग्रुप्स एक्चुअली डिक्रीज द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एट ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन. हेंस द कंपाउंड्स इन ऑप्शन ए एंड ऑप्शन सी आर एक्चुअली लेस बेसिक देन द अदर टू. लेकिन अब इनमें भी अगर बात करें तो जो NO2 ग्रुप है उसका ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट स्ट्रॉन्गर है, बिकॉज इट शोज -R -I, राइट? एंड एग्जिबिट्स अ स्ट्रॉन्गर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट एज कंपेयर टू द हैलोजन्स, राइट? ओके. तो अगर ऐसी बात है, इसका मतलब ये हुआ कि नाइट्रो और फ्लोरीन में नाइट्रो ग्रुप जो है वो स्ट्रॉन्ग विड्रॉइंग ग्रुप है. मतलब ये जो हमारा कंपाउंड है ऑप्शन सी वाला, ये लीस्ट बेसिक हुआ कि नहीं? बराबर है. तो अगर ये लीस्ट बेसिक है, क्योंकि नाइट्रो ग्रुप स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट शो कर रहा है, तो मतलब ये कंपाउंड लीस्ट बेसिक हुआ. तो लीस्ट बेसिक का मतलब क्या हुआ? सबसे ज्यादा पीकेबी इसका होना चाहिए, बराबर है? सो इट मींस दैट ऑप्शन सी विल हैव द हाईएस्ट पीकेबी. देन ऑब्वियसली उसके बाद कौन होगा? द compound which has fluorine, and that's why your order for the PKB will be like this.
राइट, लीस्ट बेसिक कंपाउंड विल हैव दी हाईएस्ट पीकेबी। तो अगर अब हम ऑप्शंस में मैच करें तो हम देखेंगे कि ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड ऑन रिएक्शन विद एनिलीन इन द प्रेजेंस ऑफ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड गिव्स। नाउ दिस रिएक्शन इज एक्चुअली अ कपलिंग रिएक्शन, दिस इज अ कपलिंग रिएक्शन एंड दिस रिएक्शन इज गोइंग टू प्रोड्यूस्ड पैरा अमाइनो अजोबेंजीन। ठीक है, देखते हैं, चलिए क्या है रिएक्शन में, कहा है बेंजीन डाइअजोनियम क्लोराइड, बेंजीन डाइअजोनियम क्लोराइड प्लस एनिलीन, प्लस एनिलीन दैट इज NH2 इन द प्रेजेंस ऑफ डाइल्यूट HCl। सो दिस रिएक्शन as we also have studied this in theoretical part, this is a coupling reaction. So is reaction mein benzene diazonium chloride aniline ke sath react karega, kahan pe? Aniline molecule ke para position pe, para position pe diazonium salt couple ho jayegi, bond banayegi aur jo compound banega wo hai para amino azobenzene which is a येलो कलर्ड डाई, पैरा अमाइनो अजो बेंजीन एंड यस यहाँ पे NH2 भी होगा, सो वी नो दिस इज अ येलो कलर्ड डाई। सो ऑप्शंस को अगर हम देखें तो नो डाउट हमारा ऑप्शन क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए, ऑप्शन सी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। द मेजर प्रोडक्ट ऑफ द फॉलोइंग रिएक्शन इज, रिएक्टेंट हमें दिख रहा है कि साइनाइड है या नाइट्राइल्स कहो, एरो पे लिखा है, एरो पे जो लिखा है अब वो कौन सा रिएजेंट है, टेक अ पॉज एंड ट्राई टू आइडेंटिफाई द रिएजेंट विच इज रिटन ऑन द एरो। इट इज नथिंग बट डाइबाल, दैट इज डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड। वी नो दैट डाइबाल is a reducing agent है ये, right? So कौन से groups को reduce करता है, it reduces carboxylic acids, derivatives of carboxylic acids like esters and cyanides, और इन सबको reduce किस में करता है, aldehyde में reduce करता है। तो reaction काफी simple है, RC triple bond N is reduced to RC double bond O H। सो प्रोडक्ट क्या बनते हैं यहाँ पे, हमारे अल्डिहाइड प्रोडक्ट बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अरेंज द फॉलोइंग अमाइंस इन द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी। अब जो अमाइंस है इनको हमें डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी में अरेंज करना है। अब यहाँ पे पीकेबी नहीं पूछा है, इन्होंने डायरेक्टली हमें बेसिसिटी की ऑर्डर पूछी है। तो देखिए सबसे पहले तो बेसिसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द ईज ऑफ डोनेशन ऑफ लोन पेयर, राइट। कोई कंपाउंड जितने इजीली अपनी लोन पेयर डोनेट कर सकता है, मतलब ये होगा कि वो उतना ज्यादा क्या होगा, बेसिक होगा। बेसिसिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द परसेंट एस कैरेक्टर, परसेंट एस कैरेक्टर ऑफ नाइट्रोजन, राइट। नाइट्रोजन में जो एस कैरेक्टर होगा उसको इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। हाइब्रिडाइजेशन अगर हमें पता हो तो हम एस कैरेक्टर कितना है वो फाइंड आउट कर सकते, बहुत इजीली कर सकते। एंड बेसिसिटी इज ऑल्सो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ नाइट्रोजन। ओके, अब हम इन तीनों अमाइंस की अगर बात करें, सो द फर्स्ट ऑप्शन, राइट, दिस इज नथिंग बट पिरिडिन, दिस इज पिरिडिन। द सेकेंड वन विच इज अ फाइव मेंबर्ड साइक्लिक रिंग, इसे हम पायरोल कहते हैं, दिस इज पायरोल। एंड द थर्ड कंपाउंड, दिस इज पिपिरिडिन, दिस इज पिपिरिडिन। ओके, नाउ इन दिस थ्री कंपाउंड्स, पहले पिरिडिन से शुरू करते हैं। पिरिडिन में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये जो नाइट्रोजन है ये कैसा है, sp2 हाइब्रिडाइज्ड है,
कैसा है? sp2 हाइब्रिडाइज्ड है. सो व्हाट विल बी द परसेंटेज कैरेक्टर? 33.3%. राइट. बेसिकली लुक एट द कंट्रीब्यूशन ऑफ द एस ऑर्बिटल्स इन द हाइब्रिडाइजेशन. sp2 है हाइब्रिडाइजेशन, तो एस का कंट्रीब्यूशन कितना होगा या कैरेक्टर कितना होगा उसका? 33%. इवन इन पायरोल द नाइट्रोजन, ओके, इट इज ऑल्सो sp2 हाइब्रिडाइज्ड. सो हियर ऑल्सो परसेंट एस कैरेक्टर विल बी 33.3%. एंड इन पिपिरिडिन दिस नाइट्रोजन इज sp3 हाइब्रिडाइज्ड. इज वॉट? sp3 हाइब्रिडाइज. सो sp3 हाइब्रिडाइज है तो परसेंट एस कैरेक्टर कितना? 25%. इट विल बी 25%. सो सबसे पहले तो पिपरिडीन के पास लीस्ट एस कैरेक्टर है, तीनों में सबसे कम एस कैरेक्टर पिपरिडीन का है. तो अगर सबसे कम एस कैरेक्टर है तो इसका मतलब सबसे ज्यादा बेसिक हुआ. सो दैट्स वाई कंपाउंड नंबर 3 will be most basic among the 3 compounds. Okay. Then talking about pyridine and pyrrole. अब pyridine और pyrrole में दोनों का S character same है. तो दोनों में हमें ये देखना है कि किसकी लोन पेयर easily available है. अब अगर pyridine को देखिए तो पहली बात तो ये है कि pyridine और pyrrole दोनों भी aromatic है. Okay? Both are aromatic compounds. Pyridine को ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे 3 पाई बॉन्ड्स है, मतलब 6 पाई इलेक्ट्रॉन्स आर देयर व्हिच विल डीलोकलाइज इन द रिंग. बट इफ यू ऑब्जर्व पायरोल यू विल सी दैट द लोन पेयर व्हिच इज प्रेजेंट ऑन द नाइट्रोजन दैट आल्सो एक्चुअली पार्टिसिपेट्स इन द डीलोकलाइजेशन एंड दैट्स व्हाई पायरोल इज अरोमेटिक. मतलब नाइट्रोजन की जो लोन पेयर है वो वो डीलोकलाइजेशन में पार्टिसिपेट करती है. इट मीन्स दैट इट इज लेस अवेलेबल फॉर डोनेशन. राइट. अगर मैं पिरिडीन और पायरोल को कंपेयर करूं तो इन दोनों में पिरिडीन में जो नाइट्रोजन है उसकी लोन पेयर इजीली अवेलेबल होगी, तो इसका मतलब वो ज्यादा बेसिक होगा. राइट. सो दैट्स व्हाई आफ्टर 3 आई शुड राइट कंपाउंड 1 एंड द लीस्ट बेसिक अमंग दिस 3 विल बी ऑब्वियसली पायरोल. राइट. सो इस हिसाब से हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी. राइट. ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन. द मेजर प्रोडक्ट ऑफ द फॉलोइंग रिएक्शन इज. अब हमें एक रिएक्टेंट दिया है और एरो पे कुछ रिएजेंट्स लिखे हैं और हमें मेजर प्रोडक्ट पूछा गया है. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल इफ वी लुक एट द रिएजेंट्स एंड इफ वी लुक एट द फंक्शनल ग्रुप्स दैट आर प्रेजेंट इन अवर रिएक्टेंट, तो आप देखोगे कि रिएक्टेंट में अमाइड फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है. कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है? Amide, that is CONH2, right? So, और एरो पे जो reagents लिखे हैं, उसमें से Br2KOH, that is bromine and KOH, is nothing but Hofmann's degradation reaction. ये किसके reagents है? कौन से reaction के reagents है ये? Hofmann's bromoamide degradation के. Bromoamide degradation. So, we know that what happens in Hofmann-Bromamide degradation. Hofmann-Bromamide degradation में CONH2 will get converted into NH2. Right? एक कार्बन कम हो जाता है. And we should also not neglect the Br2HNu. Right? So, Br2HNu actually is a free radical reaction. Right? Free radical substitution reaction. Always remember, when you take a halogen with a Lewis acid like AlCl3, FeCl3, that will be an electrophilic substitution reaction जो कि ring पे होगी. लेकिन अगर arrow पे Br2HNu लिखा है, मतलब UV light या in the presence of light, then it is always going to be a free radical substitution reaction, and this free radical substitution reaction actually takes part or it takes place on the alkyl part. ठीक है, alkyl part में ये reaction होने वाली है. ठीक है, तो सबसे पहले तो क्या होगा, जो हमारा compound है उसका Hofmann bromoamide degradation होके क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा NH2. राइट. इट विल
गेट कन्वर्टेड इंटू एनएच टू. और उसके साथ साथ अब ये जो नीचे इथाइल ग्रुप है, राइट, इथाइल ग्रुप में जो सी एच टू है यहाँ पे होने वाला है सब्स्टिट्यूशन. सब्स्टिट्यूशन कैसे होगा कि एक हाइड्रोजन हटेगा और सब्स्टिट्यूट होगा किससे, ब्रोमीन से. मैकेनिज्म फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है, राइट. तो ये हमारा कंपाउंड बन गया है. बट व्हाट कैन हैपन नाउ इज दैट ब्रोमीन आयन यहाँ से निकल सकता है और यहाँ पे एक स्टेबल सेकेंडरी कार्बोकैटायन बनेगा. अगर कार्बोकैटायन बनेगा तो उस कार्बोकैटायन पे नाइट्रोजन की लोन पेयर अटैक कर सकती है. सो ब्रोमीन विल लीव. सो व्हाट विल हैपन इज दैट अ फोर मेंबर्ड रिंग विल बी फॉर्म, नाइट्रोजन विद द टू हाइड्रोजन एंड इट फॉर्म्स अ बॉन्ड विद दिस कार्बन विच हैज वन सी एच थ्री एंड ब्रोमीन हैज लेफ्ट. सो देन आफ्टर दिस व्हाट विल हैपन इज दैट न्यूट्रलाइजेशन ऑफ द पॉजिटिव चार्ज विच इज ऑन नाइट्रोजन. यहाँ से हम बस एक प्रोटॉन हटा देंगे, वन प्रोटॉन विल बी रिमूव एंड द फाइनल कंपाउंड ऑफ द रिएक्शन विल बी फॉर्म. दिस विल बी द फाइनल प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन, राइट. सो अब हम अगर ऑप्शंस को कंपेयर करें तो हमारा आंसर क्या हुआ, ऑप्शन ए. नेक्स्ट क्वेश्चन, द मेजर प्रोडक्ट ऑब्टेंड इन द फॉलोइंग रिएक्शन इज. ओके, रिएक्शन को अगर हम देखें तो एरो पे जो रिएजेंट है दैट इज एसिटिक अनहाइड्राइड इन द प्रेजेंस ऑफ पिरिडिन. सो दिस रिएक्शन इज एक्चुअली द एसिटिलेशन रिएक्शन. ये कौन सी रिएक्शन है, एसिटिलेशन रिएक्शन, दैट इज इंट्रोडक्शन ऑफ द एसिटिल ग्रुप, इंट्रोडक्शन ऑफ द एसिटिल ग्रुप. लेकिन अब एसिटिलेशन किसके साथ होगा, OH ग्रुप के साथ होगा या NH2 ग्रुप के साथ होगा. तो अगर रेट ऑफ एसिटिलेशन की बात करें तो NH2 ग्रुप विल बी मोर रिएक्टिव टुवर्ड्स एसिटिलेशन, टुवर्ड्स एसिटिलेशन एज कंपेयर्ड टू द OH ग्रुप, राइट. अब ऐसा क्यों है यहाँ पे, ये इसलिए है क्योंकि जो N बेसिस होते हैं मतलब नाइट्रोजन कंटेनिंग बेसिस आर मोर स्ट्रॉन्गर देन ऑक्सीजन बेसिस. ओके, सो इसीलिए जो एसिटिलेशन होगा वो NH2 ग्रुप पे होगा. देन इवन द साइज ऑफ नाइट्रोजन एटम इट इज लार्जर देन ऑक्सीजन एटम, बट एट द सेम टाइम नाइट्रोजन इज ऑल्सो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव देन द ऑक्सीजन एटम. सो दैट्स वाई नाइट्रोजन एटम कैन डोनेट इट्स इलेक्ट्रॉन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मोर इजिली देन द ऑक्सीजन एटम ऑफ द OH ग्रुप. तो इसी के वजह से एसिटिलेशन कौन से फंक्शनल ग्रुप पे होगा, NH2 के साथ होगा. सो वी वेरी वेल नो दैट इफ द एसिटिलेशन ऑन द NH2 विल टेक प्लेस तो ये कैसे होगा. ठीक है, चलिए लेट अस सॉल्व दिस क्वेश्चन. तो यहाँ पे है एक OH, राइट, यहाँ पे है NH2. सो द लोन पेयर ऑन द नाइट्रोजन विल अटैक द एसिटिक अनहाइड्राइड, इट विल अटैक द कार्बोनिल कार्बन ऑफ द एसिटिक अनहाइड्राइड, एसिटेट आयन विल लीव एज अ लीविंग ग्रुप, राइट. तो पहले तो यहां पे कंपाउंड कैसा बनेगा, नाइट्रोजन विथ टू हाइड्रोजन फॉर्मिंग अ बॉन्ड विथ COCH3, राइट. यहाँ पे क्या निकला, एसिटेट आयन विल लीव, नाइट्रोजन पे आएगा पॉजिटिव चार्ज एंड देन इन द लास्ट स्टेप दैट इज द एब्स्ट्रैक्शन ऑफ द प्रोटॉन. दिस एसिटेट ग्रुप अगेन विल व्हाट डू, इट विल एब्स्ट्रैक्ट अ प्रोटॉन फ्रॉम दिस नाइट्रोजन, राइट, एंड द फाइनल कंपाउंड विल बी फॉर्म वेयर यू विल सी एक्चुअली फॉर्मेशन ऑफ एन अमाइड बॉन्ड, राइट, NH C double bond O CH3. This is your compound. So it is option B. Correct answer कौन सा है हमारा, option B होगा. Okay. Moving on to the next question. Next question है हमारा, the major product in the following reaction is
अब हमें सिर्फ यहाँ पे प्रोडक्ट क्या होगा ये बताना है। अब बात यही है कि ये जो NaBH4 है, दैट इज सोडियम बोरोहाइड्रेट, इसकी सिलेक्टिविटी हमें पता होनी चाहिए। इट इज अ रिड्यूसिंग एजेंट, बट इट इज अ सिलेक्टिव रिड्यूसिंग एजेंट, मतलब सिर्फ कुछ ग्रुप्स को ही ये रिड्यूस करता है। सो रिमेंबर, इट कैन रिड्यूस द कार्बोनिल ग्रुप, इट कैन रिड्यूस द कार्बोनिल ग्रुप, इट कैन ऑल्सो रिड्यूस द इमाइन ग्रुप, दैट इज विच हैव ए नाइट्रोजन कार्बन डबल बॉन्ड, देन इट कैनॉट रिड्यूस दी सी डबल बॉन्ड सी। ठीक है, इसको रिड्यूस नहीं करता है कौन, NaBH4। तो इसीलिए अब हम अगर हमारे स्टार्टिंग कंपाउंड में देखें तो स्टार्टिंग कंपाउंड में इमाइन ग्रुप है यहाँ पे, तो वो रिड्यूस हो सकता है, इवन कार्बोनिल ग्रुप रिड्यूस हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ये जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है ये रिड्यूस नहीं हो सकता। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, CH3 NH, मिथाइल ग्रुप, अगेन अ मिथाइल ग्रुप, देन कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड एज इट इज, देन आफ्टर दैट सी डबल बॉन्ड ओ विल रिड्यूस इनटू OH। तो ये होगा हमारा फाइनल प्रोडक्ट। सो फाइनल प्रोडक्ट अगर ये है तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए, ऑप्शन सी। सो अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अ कंपाउंड एक्स ऑन ट्रीटमेंट विद Br2NaOH provided C3H9N, which gives positive carbyl amine test. So the compound X is, मतलब X एक कंपाउंड है जिसको हमने ब्रोमीन NaOH के साथ ट्रीट किया, तो जो प्रोडक्ट बना उसका फॉर्मूला है C3H9, राइट? और ये जो C3H9 बनेगा ये क्या देगा, पॉजिटिव कार्बाइल अमाइन टेस्ट देगा। तो हमें X मतलब स्टार्टिंग कंपाउंड पहचानना है, राइट? ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो Br2NaOH, ये जो हमारा रिएजेंट है, ये कौन से रिएक्शन का रिएजेंट है, हॉफमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन का, राइट? ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम इस C3H9 की बात करें, C3H9, सो ऑब्वियसली C3H9 इज अ मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ऑफ अ अमाइन, बट वी डोंट नो द स्ट्रक्चर। अब अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके आइसोमर्स पॉसिबल है, और क्या क्या आइसोमर्स पॉसिबल है, सी एक तो हो सकता है कि तीन कार्बन की स्ट्रेट चेन हो, सो CH3 CH2 CH2 NH2, राइट? दिस इज अ प्राइमरी अमीन। देन वन मोर इज पॉसिबल कि तीन कार्बन की चेन है और उसमें सेकंड कार्बन पे NH2 ग्रुप है, अगेन दिस इज ऑल्सो प्राइमरी अमीन। देन इफ वन मिथाइल ग्रुप एंड वन इथाइल ग्रुप इज प्रेजेंट ऑन द नाइट्रोजन, सो दैट विल बी ऑब्वियसली अ सेकेंडरी अमीन, ये सेकेंडरी अमीन हो जाएगा। एंड वन मोर इज द टर्शरी, टर्शरी इन द सेंस कि जिसमें नाइट्रोजन पे तीन मिथाइल ग्रुप्स प्रेजेंट है, राइट? ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो दैट ओनली द कंपाउंड ए एंड बी, दैट इज द प्राइमरी अमाइन्स, दिस कैन बी प्रिपेयर्ड बाय हॉफमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन एंड दैट टू फ्रॉम द रिस्पेक्टिव अमाइड्स, मतलब स्टार्टिंग कंपाउंड भी कौन होता है, अमाइड होता है, राइट? तो इसीलिए तो हमारा ऑप्शन सी और ऑप्शन डी यही पे कैंसिल आउट हो जाता है। समझ में आ रही है बात? ओके, सो अब ऐसा कौन सा अमाइड होगा जो मुझे ये ऑप्शन ए, ए कौन है, अगर इसका नाम लिखे तो इसका नाम हम क्या लिखते हैं, प्रोपेन वन अमाइन। तो ऐसा कौन सा अमाइड होगा जो मुझे प्रोपेन वन अमाइन दे सकता है, वेरी सिंपल, बस इस कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में एक कार्बोनिल ग्रुप ऐड कर दो, क्योंकि हम जानते हैं हॉफमन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन में एक कार्बन कम हो जाता है, राइट? सो दिस विल बी द रिस्पेक्टिव अमाइड दैट विल गिव मी व्हाट, प्रोपेन वन अमाइन, राइट? ओके, देन आफ्टर दैट ऐसा कौन सा अमाइड होगा जो मुझे ऑप्शन बी, मतलब ये प्रोपेन टू अमाइन, प्रोपेन टू अमाइन ये अमाइन दे सकता है। सो ऑब्वियसली ये अमाइन जो है ये कुछ इस तरीके से होगा, राइट? इसका हमने हॉफमन ब्रोमा अमाइड डिग्रेडेशन किया,
तो हमें क्या मिला, प्रोपेन टू अमाइन। एंड ऑब्वियसली प्रोपेन वन अमाइन और प्रोपेन टू अमाइन दोनों प्राइमरी अमाइन से, दोनों भी पॉजिटिव कार्बाइल अमाइन रिएक्शन देंगे। नाउ जस्ट कंपेयर द ऑप्शंस एंड सी विच अमाइड, विच ऑफ दिस टू अमाइड इज गिवन इन द ऑप्शन। अब इन दोनों ऑप्शंस को देखें तो सिर्फ ये जो अमाइड है ऊपर वाला जिससे हमें प्रोपेन वन अमाइन मिला वो हमारा ऑप्शन बी है, राइट? So obviously the correct answer for this question will be option B. Then moving to next question, which of the following compounds will give significant amount of meta product, significant amount of meta product during the mononitration reaction? Now we very well know that aniline जो होता है इसको जब हम एनिलीन को जब हम नाइट्रेटिंग मिक्सचर के साथ ट्रीट करते हैं तो ये हमें एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ मेटा नाइट्रो एनिलीन देता है, राइट? एंड व्हाई डू यू गेट मेटा नाइट्रो एनिलीन? व्हाई? द रीजन इज दैट इन द प्रेजेंस ऑफ एसिड एनिलीन गेट्स प्रोटोनेटेड टू फॉर्म एनिलीनियम आयन। एनिलीन गेट्स protonated to form anilinium ion, and anilinium ion is a meta directing group, and that's why you get some amount of meta nitro aniline. So the correct answer will be option C. Then moving on to the next question, in the Hoffmann bromamide degradation reaction the number of moles of NaOH and bromine used per mole of amine produced R, ठीक है? Hoffmann bromamide degradation में हमें ये पूछा गया है कि हम कितने moles of NaOH और कितने moles of bromine use करते हैं for one mole of amine. तो amine अगर हम amide जो हमारा starting product है, it is treated with Br2 NaOH. So for this we should also know the byproducts of the reaction, then only we can balance the reaction. So amide se banega amine, that is RnH2. Byproducts hote hai hamare sodium carbonate, that is Na2CO3, NaBr and H2O. Now agar hum balancing kare to yahan pe hum 2 NaBr lete hai jiske wajah se 4 NaOH lene padenge, and after that 2H2O, right? Now the reaction is balanced. So as you can see from the balanced reaction that how much number of moles of NaOH and bromine are used, so 4 moles of NaOH and 1 mole of Br2. So the answer will be option C. Then moving on to the next question. So the next question is, in the reaction they have given us a reactant and a series of reaction is mentioned. तो हमें जो है product E identify करना है. अब सबसे पहले इस reaction की अगर हम बात करें तो जो पहली step है, that is when the paramethyl aniline or 4-methyl aniline is treated with NaNO2 and HCl in the presence at low temperature. तो हम जानते हैं कि हमारा D क्या होगा? D will be the benzene diazonium chloride. लेकिन अब ये सिर्फ benzene diazonium chloride नहीं कहलाएगा, हम इसे कहेंगे क्या कहेंगे? 4-methyl, right? 4-methyl diazonium chloride, that is N2 plus Cl minus. So this is our answer D. लेकिन हमें D नहीं पूछा है, आगे कुछ और भी लिखा हुआ है. So when D is treated with COCN and KCN, we know that the diazo group is substituted by the cyanide group. So this will be our final product, that is E.
So if you look at the options, we can see our answer is option C. Next question. On heating an aliphatic primary amine with chloroform, primary aliphatic amine, let us say RNH2, on heating it with chloroform, that is CHCl3, and ethanolic पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, इट मींस अल्कोहलिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हीट किया, तो हम जानते हैं कि यहाँ पे प्रोडक्ट क्या बनता है। प्रोडक्ट जो बनता है वो होता है आइसोसाइनाइड, राइट। प्रोडक्ट जो बनेगा वो क्या है, आइसोसाइनाइड है। दिस इज दी कार्बाइल अमाइन रिएक्शन, दिस इज दी कार्बाइल अमाइन रिएक्शन। सो आंसर इज ऑप्शन डी, दैट इज एन अल्काइल आइसोसाइनाइड, अल्काइल आइसोसाइनाइड। मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ए ऑन रिएक्टिंग विथ NH3, दैट इज अमोनिया, गिव्स बी। ऑन हीटिंग बी गिव सी। सी इन द प्रेजेंस ऑफ KOH रिएक्ट्स विथ Br2 टू गिव CH3 CH2 NH2 ए इज। तो मतलब यहाँ पे जो है हमें ए फाइंड करना है। तो चलिए इन पूरे सीरीज में क्या क्या हुआ देखते हैं। देखो ए जो था उसे अमोनिया से ट्रीट किया तो बी मिला, बी को हीट किया तो सी मिला, और सी KOH और Br2 के प्रेजेंस में क्या फॉर्म करता है, इथेनामाइड, दैट इज CH3 CH2 NH2। तो हमें एक्चुअली में ए फाइंड करना है, मतलब जहां से रिएक्शन शुरू हुई थी। ओके सो पहले अब हम सिर्फ इतनी बात करते हैं, दैट इज कंपाउंड सी टू इथेनामाइड। नाउ वी वेरी वेल नो दैट KOH Br2, दैट इज अल्कली एंड द हेलोजन, दिस रिएक्शन इज नथिंग बट दी हॉफमन ब्रोमा अमाइड रिएक्शन है। ऑब्वियसली हम जानते हैं ये रिएक्शन कौन देते हैं, अमाइड्स देते हैं, और इस रिएक्शन में अमाइड से एक कार्बन कम हो जाता है। सो ऑब्वियसली मेरा जो कंपाउंड सी है वो क्या होगा, CH3CH2 सी डबल बॉन्ड ओ NH2, यस और नो, राइट। ओके नाउ ये जो हमारा कंपाउंड है सी, दैट इज CH3CH2CONH2, दिस इज अ अमाइड। ओके अब ये जो सी है ये कैसे बना है, जो बी कंपाउंड है उसको हमने हीट करके ये बनाया है, राइट। ओके अब अगर हम ऑप्शंस को देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल इफ वी केयरफुली ऑब्जर्व ऑल द थ्री ऑप्शंस, तो हम देख सकते हैं ऑल द फोर ऑप्शंस आर एसिड्स, सारे क्या है, एसिड्स है। अब थोड़ा सा अगर हम यहाँ पे सोचे, लॉजिकली अगर सोचे, तो जो हमारा ऑप्शन, जो हमारा कंपाउंड सी आया है, कंपाउंड सी, इसमें कितने कार्बन हमें दिख रहे हैं, देर आर थ्री कार्बन एटम्स प्रेजेंट, देर आर थ्री कार्बन एटम्स प्रेजेंट इन दिस अमाइड। सो नेचुरली जो हमारा स्टार्टिंग कंपाउंड है उसमें भी कितने कार्बन होने चाहिए, टोटल थ्री कार्बन होने चाहिए, एंड दैट्स वाई नो डाउट अवर आंसर विल बी ऑप्शन सी। हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। तो देखिए जो हमारा ऑप्शन सी है दैट इज प्रोपेनोइक एसिड, इसको जब हम अमोनिया से पहले तो ट्रीट करेंगे तो यहाँ पे सॉल्ट बनेगी, दैट इज CH3COO- एंड NH4+, एंड दीज ऑन हीटिंग, इसको जब हम हीट करते हैं तो अमाइड फॉर्म होता है, दैट इज CH3। वी मिस्ड अ कार्बन इन दिस प्रोडक्ट, अच्छा ये होना चाहिए CH3CH2 COO- CNH4+, तो जो अमाइड बनेगा वो क्या होगा, CH3CH2 सी डबल बॉन्ड ओ NH2, और यही तो हमारा क्या है, कंपाउंड सी है। सो दैट्स वाई ऑप्शन ए जो, सॉरी हमारा कंपाउंड ए जो है वो कौन सा है, ऑप्शन सी है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोलविन इज ट्रीटेड विथ नाइट, टोलविन इज नाइट्रेटेड एंड द रिजल्टिंग कंपाउंड इज रिड्यूस्ड विथ टिन एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड, द प्रोडक्ट सो ऑब्टेंड इज डायजोटाइज्ड एंड देन हीटेड विथ क्यूप्रस ब्रोमाइड, द रिएक्शन मिक्सचर सो फॉर्म्ड कंटेन्स। ओके चलिए वी विल गो स्टेप वाइज। अब इन्होंने क्या कहा है, टोलविन इज नाइट्रेटेड, सो टोलविन मीन्स मिथाइल बेंजीन,
it is nitrated, that is we are treating toluene with a nitrating mixture. So we very well know nitration will occur at ortho para position, since CH3 group is a electron donating group. So ortho and para, so that is 2 nitro toluene and 4 nitro toluene. Now what they have said further, that this product is treated with tin and HCl. So in dono ko humne tin HCl se treat kiya. We know that this is a reaction where a nitrobenzene gets reduced to NH2, that is reduction of the nitro group, reduction of the nitro group. So NO2 will become NH2 and the same will occur at the para position. So this will be the two products. Further, what they are saying is that the product so obtained is diazotized. So diazotized kaisa hoga? Kaise karoge? Diazotization reaction ke liye hum lete hai NaNO2 HCl at cold conditions. So it will form the diazonium salts. So ortho position or para position pe diazonium chloride form ho jayega. Right, and further they have said that these products obtained are heated with cuprous bromide, that is CuBr heat, that is the Sandmeyer's reaction. So we know what will happen, that is the diazo group is substituted by the halogen, that is the bromine. So you will get 2 bromo toluene and 4 bromo toluene. Right, so what will be the correct option? It will be obviously option A, that is a mixture of ortho and para bromo toluene. Next question. Which of the following is the strongest base in aqueous solution? Which of the following is the strongest base in the aqueous solution? That is trimethylamine. Trimethylamine kya hai? Trimethylamine, tertiary amine, right? Trimethylamine. This is a tertiary methyl. This is a tertiary amine. Then aniline. Aniline is a primary but aromatic amine. Dimethylamine, that is CH3, NH, CH3. Secondary amine, and methylamine, that is a CH3, NH2. This is a primary amine. Now we very well know that we are obviously going to talk about their strength in aqueous solution. Aqueous solution ki agar hum baat kare to aqueous solution ke liye sabse pehle to ye jo hamare charo options hai inme sirf aniline aromatic hai, baki ke hamare sare aliphatic hai. We have studied this, that aliphatic amines are stronger bases than aromatic amines. Aliphatic amines are stronger bases than aromatic amines. ये इसीलिए है क्योंकि जो aromatic amines होते हैं, जैसे कि aniline हो गया, aniline में nitrogen की lone pair ring में delocalize हो सकती है, right? Making it less available for donation. So ऐसा phenomenon हमें aliphatic amines में देखने को नहीं मिलता है. So, इसीलिए अगर सबसे पहले तो इनके अगर मैं ऑर्डर की बात करूं तो इन चारों में लीस्ट बेसिक अगर कोई होगा तो वो कौन होगा? एनिलिन होगा. आई एम टॉकिंग अबाउट द बेसिसिटी ऑर्डर. सो ये ऐसा है, एनिलिन इनमें से लीस्ट बेसिक होगा. अब अगर हम बचे हुए सेकेंडरी, प्राइमरी और टर्शरी इन अमाइंस की बात करें तो वी नो दैट secondary is the most basic, then primary and then tertiary. Actually ye order do teen factors pe depend karti hai, jaise ki plus I effect ho gaya, inductive effect, solvation effect and the steric effect. In sare factors ko consider karke hamari order kuch aise hoti hai, that is secondary is actually more basic than primary, than tertiary, or in
इन चारों को अगर कंपेयर करें तो इनमें लीस्ट बेसिक कौन होगा? एनिलिन होगा. सो देन ऑब्वियसली हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लोरोबेंजीन कैन बी सिंथेसाइज्ड इन द लेबोरेटरी बाय. तो कौन से मेथड से हम फ्लोरोबेंजीन को बना सकते हैं? पहली बात तो हम जानते हैं डायरेक्ट फ्लोरिनेशन कभी पॉसिबल नहीं होता. डायजोटाइजेशन वाली मेथड जो है वो हम फॉलो करते हैं फ्लोरोबेंजीन बनाने के लिए, क्योंकि फ्लोरीन के रिएक्शन अक्सर एक्सप्लोजिव होते हैं, हाईली एक्सप्लोजिव रिएक्शन होते हैं. सो दैट्स वाई द आंसर विल बी ऑप्शन सी, दैट इज फ्रॉम एनिलीन फॉलोड बाय डायजोटाइजेशन followed by heating the diazonium salt with HBF4, that is the fluoroboric acid. So fluorobenzene will be formed. A reaction goes like this: aniline is diazotized, that is treated with sodium nitrite and HCl at low temperature. N2+ Cl- treated with fluoroboric acid, that is HBF4, it will form fluorobenzene.